यह भारतीय सेना का बहादुर जवान बर्फीली पहाड़ियों पर देश की रक्षा कर रहा था। अचानक उसे आसमान में दुश्मन का हेलीकॉप्टर दिखाई देता है जो हमला करने आ रहा था। जवान बिना समय गंवाए मशीन गन उठाकर गोलियों की बौछार करता है। कुछ ही पलों में हेलीकॉप्टर धुएं का गोला बनकर जमीन पर गिर पड़ता है, लेकिन गिरने से पहले दुश्मन सैनिक पैराशूट से उतर आते हैं। जवान अपने जख्मों की परवाह किए बिना उन पर टूट पड़ता है और बिजली जैसी फुर्ती से सबको खत्म कर देता है। इस लड़ाई में उसका हाथ बुरी तरह घायल हो जाता है। ऐसे शेरदिल जवान को क्या आप लाइक और सब्सक्राइब नहीं करोगे?